الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين، إمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، آگے تشریف لے آئیں، آگے آ جائیں، کوئی حل نہیں، وہ جب آئیں گے پیچھے بیٹھ جائیں گے. آپ حضرات آگے آ جائیں، آگے آ جائیں گے. اے شیخ خیر، تعال قدام، تعال ہناك، ہاں بھی سفید ٹوپی والے تم بھی آ جاؤ نا، آگے آ جاؤ، آگے کھلا ہے، اٹھ جاؤ، دونوں دونوں اٹھ جاؤ. نعم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه. باب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه. قال رحمه الله تعالى: باب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم ورآہ من المسلمین فہو من اصحابہ. اس سے پہلے کہ ہم یہ باب پڑھیں، آپ حضرات آگے آ جائیں نا، آخر والے آگے آ جائیں، کوئی حرج نہیں، آ جائیں، سارے اٹھ جائیں، آگے جو ہے نا سد الخلل، آگے آ جائیں، ہم بھی تم بھی حل لو نا، آخر میں بیٹھے سوچ رہا ہے، آگے آ جاؤ. اس سے پہلے ہم نے رات کو، رات کے سبق میں مغرب کے بعد، باب علامات النبوت فی الاسلام پڑھا تھا، اور میں نے اس وقت عرض کیا تھا کہ چونکہ اب حاضرین طلبہ قلیل ہیں اور غائبین کثیر ہیں، الحاضرون قلیل نعم والغائبون، اس لیے میں نے کہا میں بعد میں عرض کروں گا، تو آج میں اس کی تکمیل کر لیتا ہوں انشاءاللہ. باب علامات النبوت فی الاسلام، اس سے غرض امام بخاری رحمہ اللہ کی معجزات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کرنا ہے، اور انہیں لفظ معجزات اس لیے نہیں رکھا باب معجزات النبوت کہ علامت کا لفظ معجزات کے علاوہ باقی چیزوں پر بھی ہوتا ہے. آپ بھی آگے آ جائیں، آگے آ جائیں، یہ ہنسنا بعد میں، دانت بعد میں دکھانا، آگے آ جاؤ، ہاں سب قمیص والے، اس کے پیچھے والے سب آگے آ جاؤ، اٹھ جاؤ نا یہاں سے، کیا سوچ رہے ہو؟ نہیں، اس کا نہیں، آپ کے پیچھے ہے، آپ بھی آ جائیں، ہاں اس پیچھے بیٹھ رہے ہیں جو ستون کے پیچھے ہیں، اٹھ جاؤ، ابھی اٹھ جاؤ، آگے آ جاؤ، ہاں ٹوپی سیدھی کرنے والے تو بھی آگے آ جا، ہاں نہیں سن رہا تو دیکھو وہیں بیٹھا ہوا ہے درخت کی طرح، اٹھ جا تو بھی اس سے، نا آخر میں آپ کے پیچھے جو بٹھایا اس کو بٹھاؤ. اس لیے کہ معجزات کے علاوہ بہت سی چیزوں پر ہوتا ہے علامات جو ہے، مثلا کرامات پہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی متبع سنت سے خرق عادت کے طور پر ظاہر ہو،
और वो खर के आदत बातें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नबुव्वत से पहले जाहिर हुई, ताकि वो भी अलामात में दाखिल हो जाए। इसी तरह महासन अखलाक जो आम आदमी के लिहाज से खर के आदत के दर्जे में थे, वो भी इसमें दाखिल हो जाएंगे। अब इसमें उन्होंने कहा है बाबू अलामात नबुव्वत फिल इस्लाम, फिल इस्लाम की दो तौजीह हैं। उसमें एक ये है कि फिल इस्लाम की कैद जो है वो वाकई है, एतराज ही नहीं। उसके बाद अदद सुहफ लफीस सुहफ इन्हा नाम इन्ना हादा लफी सुहफ अलूला सुहफ इब्राहिम व मूसा, दूसरी पढ़ने नहीं इंशा अल्लाह दौड़ा, इसलिए ये मूसी अच्छा ही हुई है। तो सहाज जो है ना, सुहफ जो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर 10 सहीफे नाजिल हुए और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पर 50 सहीफे नाजिल हुए और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर 10, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पर अर्ज कर चुका हूं 50, ये कुल मिलकर 100 सहीफे हैं। फिर सुन ले, हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर कितनी नाज़िल हुए? 10 और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम पर 50, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर 10, ये 100 सहीफे हो गए। और अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी रसूल बना के भेजा, ये बिला वास्ता थे अपनी औलाद की तरफ अपनी। और सैयदना आदम अलैहि वाला नबीना सलातो सलाम के 40 औलाद थी। कितनी थी? उसमें से 20 लड़के थे और फिर 20 लड़कियां थी, 20 लड़के थे और 20। बाकी सैयदना आदम अलैहि सलाम की उम्र कितनी थी? यार वो आपके पीछे जो आखिर में यूं झुका हुआ है उसको भी आगे भेजो, आपके पीछे तुम्हारे ये जो मुगत्ता है इसके पीछे बैठा हुआ है वो, उसको उठाओ, इसको उठाओ, इसको ये इधर इधर हल रहे रहा है, इसको उठाओ, तुम्हारे पीछे जो है हाँ इसको उठाओ, जो ऐसे ही फारग बैठा हुआ है, अब किताब किसी और की लेगा दी। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र के बारे में भी दो कौल है। एक कौल ये है कि उनकी उम्र 1000 साल थी। कितनी थी? और दूसरा कौल ये है कि उनकी उम्र 970 साल थी, 970 साल थी। तो अब मोजजात जो है, मोजजा जो है वो अमर खारिकुल आदा, लेकिन हुआ मकरूनुन बित्तहद्दी, तहद्दी मुकाबलेबाजी, मुकाबला करने में। जैसे अल्लाह ताला ने आप सुसम का मौजजा कुरान शरीफ है और ये मौजजा सरमदी अबदी इला योमिल क़ियामा है, तो अल्लाह ताला ने तहद्दी दी, फातू बेसूरतिन मिम मिथले फातू वदऊ शुहदाकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम, हाँ तू भी अंदर आ जा यार, तू अकेला बैठा हुआ है। वदऊ शुहदाकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम, फिर अल्लाह ताला ने उनका इज्ज़ भी बयान कर दिया। आगे फिर फरमाया लैन इज्तमअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यातू बिमिथलि हादल कुरान ला यातून बिमिथलिही, इनका इज्ज़ बयान वलौ कान बअदुहुम लिबअदिन ज़हीरा। तो ये मौजज़ा जो है
वो खारिक लिलआदा है और मकरून भी तहदी, तहदी का आपका आम माना से चैलेंज भी करते हैं। तहदी का आम माना जो है आप आम लुगत में इसे जो है ना तहदी के, और फिर सालिमुन मिनल आरिज़। अब मौजज़ा और जादू और कहाना, इसमें फर्क। नबी की मौजज़ा जो है और नबी जो कुछ फरमाते हैं वो 100% सही होता है। जो खबर देंगे, जो बताएंगे, जो फरमाएंगे, और काहिन जो है वो यस्तरिखून सम्अ फातबाहु शिहाबुन, तशरीफ़ुल अकलाम के से कुछ हासिल करने के लिए ये एक दूसरे के पर जो है ना सवार होते हैं। जिन वलकद ज़य्यन्ना समा दुनिया बिमसाबीहा वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन, तो यस्तरिखून सम्अ फातबाहु शिहाबुन साक़िब, फिर वो एक चीज लेकर नीचे एक दूसरे के नीचे डालते हैं जिन, और वो काहिन के पास ले जाता है। काहिन जो है उसके साथ 99% झूठ, बल्कि 99.5% झूठ और आधा एक का जो है ना उसका आधा, जो 99 के बाद का एक है तकमीलतुल मिया जो है उसका आधा जो है क्या नाम है वो उसकी बात जो है ना वो सही होती है, वरना सारा का सारा जो है क्या नाम है वो झूठ ही झूठ होता है। और नबी का अमल साले और अदल पर मबनी होता है, साले और साहिन और काहिन का जो अमल है वो मुख्तलिफ अमल हैं और उनकी अक्सरियत जो है निजासत और खिबासत पर। हत्ता के नक्शे कुबूर का भी वो कहते हैं, और बाद अजीब अजीब चीजें जो है ना वो हरकतें जो है ना लोगों से जो है ना वो तलब करते हैं। तो इसके बाद मौजज़ा जो है वो असबाब को तोड़ने वाला होता है, असबाब को, और जादू में असबाब जो है वो खुफिया होते हैं। असबाब को तोड़ने वाला देख लें सिर्फ एक मिसाल से, कालू या मूसा इम्मा अन तुल्किया व इम्मा नहनु फलम्मा अलकौ सहरू अयुन नासी, पढ़ो यार आगे मैं हाफिज़ नहीं हूं, वस्तरहबूहुम व जाऊ فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا, سب کو نکل جائے گا کھا جائے گا ان کے یہ یخیلوا الیہ بسحرہم انہا تسعا, یہ جو ہے نا ان کا یہ جادو ختم ہو جائے گا, ان کا جادو ختم ہو جائے گا۔ تو معجزہ جو ہے وہ اسباب توڑنے والا ہوتا ہے, और इसी तरह सेहर और कुहाना ये कस्बी चीजें होती हैं। ये बाज़ अद्वियात ऐसे भी हैं, बाज़ अद्वियात और बाज़ चीजें ऐसे ही हैं आप ही उनको ले लें, और ये जिसे उर्दू में शोबदाबादी कहते हैं, हाँ यू मुंह से फूंक मारेगा तो आग निकलेगी, वो एक मादा आता है उस मादे को पानी में माँ में महलूल कर लें और उसको मुंह में पिए नहीं, उसको मुंह में बाकी रखें, और जब आप उसको मुंह से बाहर फेंकेंगे उस पर हवा आएगी तो आग बन जाता है, आग का शोला बन जाता है, आग का शोला बन जाता है। और इसी तरह जो है ना बाद मादे ऐसे आते हैं आप अपने पाँव को लगा लें और अंगारों दहकते हुए अंगारों पर चलें आपको कुछ नहीं होगा, आपको कुछ नहीं होगा।
तो ये जो है अपना कुहान और चीजें जो है ये कस्बी हैं, और मौजज़ा क्योंकि बिला कसब होता है, इसलिए कि नबी जो है वह कस्बी नहीं है। इबादत और रियाजत से नबूवत नहीं मिलती। अल्लाह यालम हैसु यजअलु रिसालता व अन अख्तरत अल्लाह यश्तबी मिन अल मलाइकति रुसुलन व मिन अन्नास। नबूवत वहबी चीज है, कस्बी नहीं है। वहबी चीज है और कस्बी नहीं है। फिर एक नबी का मौजज़ा दूसरे नबी के मौजज़े को तोड़ने वाला नहीं होता, लेकिन शेर जो है साहिर, एक साहिर दूसरे के शेर को और दूसरा तीसरे के शेर को, वो जो है ना तोड़ने वाला कभी कभी बन जाता है। अब मौजज़ात के ज़ुहूर जो है इसका सबूत कुरान पाक में और अहादीस में तवातुर से साबित है, और फिर नबी पर मौजज़े का इजहार वाजिब है। नबी पर, वली पर इख्फा करना अफजल है। वली पर करामत का मौजज़ा नहीं होता, उसका मौजज़ा आजकल तो माहौल बन चुका है। मैं हैरान हूं, एक किताब मुझे आदमी ने दी, मैं पढ़ के जो है ना हैरान हो गया कि कितना कितना पैसा खर्च किया और जो है ना करामते बयान करने में, हालांकि करामत जिसके पास जाहिर हो उसे इख्फा करे। हाँ, किसी मसलियत के तहत या वैसे जैसे सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु या सारिया अल जबल अपने आप पे वजू के मंजर देख रहे थे, अल्लाह ताला ने हिजाबात उठा दिए थे तो अपने आप पर काबू ना रख सके, और वहीं से आवाज निकाली या सारिया अल जबल और वहां भी आवाज पहुंची और उन्होंने सुनी, उसी पे अमल किया तो हजीमत जो है वो फतह में बदल गई। हजीमत जो है फतह में जो है ना वो बदल गई। इसी तरह तो मियाँ कल को अगर तुम पीर बनो ना तो आगे का फिक्र करना। ख्वाब के मौजज़ा फुला मैं तो हैरान हूँ, और ऐसे ऐसे अलकाब के इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, अजीब अजीब अलकाब। और एक साहब की थी जिन्हें मैं जानता था। खैर बहरहाल मैं तो खैर तालिबे इल्म हूँ। तो मियाँ मौजज़ात के आसार नबी के रहलत फरमाने से, विसाल फरमाने से बाकी रहते हैं। नबी के शहर नहीं है ऐसा, शहर असल में तो यतखय्यलु इलैहि। आप जो है ना यहाँ आंख लगा करके ये लकी इसे कहें कि जो ना बिल्कुल आंख गाड़ दें एक चीज़ पर और देखें और फिर दिमाग को हरकत करें तो वो आपको हरकत करती है, लकीर लगाएं वो आपको हरकत करती नजर आएगी। तो ये तखय्युलात इनके, तो क्या अर्ज किया मैंने कि मौजज़ा के आसार जो है नबी के वफात के बाद बाकी रहते, जैसे नूह अलैहिस्सलाम के तूफान के आसार, फिरौन का गर्क होना बाकी है कि नहीं। फलयोम नुनज्जी का बेबदने का लितकून लिमन खल्फका, जाकर मिस्र के मतहब में देख लो, क्या कहते हैं मतहब को, मिस्र के म्यूजियम, हाँ म्यूजियम और अजायब घर में देख लो, म्यूजियम का अंग्रेजी है माशाल्लाह। तो वो जो है ना अजायब घर में देख लो, अल्लाह ने फरमाया था फिरौन को अलयोम नुनज्जी का बेबदनी का लितकून लिमन खल्फका, ताकि तुम आने वालों के लिए इबरत बन जाओ। जो दावा करता था आना रब्बुकुम अलआला आज पड़ा हुआ है, आज गर्क होने के बाद पड़ा हुआ है। तो मेराज की जो है वो आसार नबी की वफात के बाद भी बाकी रहते हैं। इसी तरह सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मौजज़ा
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم. اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ، چونکہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ دجال اور کذاب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ جو ہے، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، اب بھی تحقیقات کر رہے ہیں، اور تحقیقات میں یہی بتایا گیا سب کو، یہی انہوں نے دیکھا، مسلمانوں نے نہیں، غیر مسلموں نے نہیں، محبین نے نہیں، جو ہے نا عداوت رکھنے والوں نے، عداوت وہ بھی اقرار کرتے ہیں کہ واقعی جو ہے نا انشقاق قمر ہوا تھا. اب جڑ تو گیا ہے لیکن وہ لکیر نشان موجود ہے، اس میں نشان جو ہے وہ موجود ہے. اور پھر قرآن شریف کا معجزہ سرمدی ابدی، کیونکہ اس وقت فصحا بلغا کا طوطی بولتا تھا، وہاں مزدلفہ میں اکٹھے ہوتے تھے، وہاں اپنے اپنے جو ہے نا وہ فصاحت اور بلاغت کے جو ہے نا چرچے چلایا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قرآن شریف جو ہے یہ معجزہ سرمدی ہے، اور اللہ نے فرما دیا وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا، ان لم تفعلوا اے فی الماضی، ولن تفعلوا فی الحال والمستقبل. آگے جو ہے بعض مفسرین نے یہ مفہوماً ذکر کیا ہے فآمنوا به وإلا فاتقوا النار التي وقودها الناس اعدت للكافرين. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ معجزات جو فضا میں ظاہر ہوئے، جو کتنی دفعہ حدیث میں پڑھ چکے، عرض کیا گیا یا رسول اللہ جمعہ کے دن قحط سے راستے بند ہو گئے ہیں، مسافر جو ہے نا سفر نہیں کر سکتے، پانی کی قلت ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک اٹھائے، اللہم اسقنا غیثا مغیثا نافعا غیر ضار عاجلا غیر آجل ولا مستغن عنه ربنا، اللہم اسق بھی عبادک و بہائمک، مفہوم الحدیث، وحی بھی ارض المیت. تو صحابی ابھی جو ہے نا مسجد سے نکلے نہیں تھے، تو بارش شروع ہو گئی، یہ فضا میں معجزہ تھا. پھر آئندہ جمعے کو وہی یا کوئی اور کھڑے ہو گئے، اب انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اب تو گھر بھی گر رہے ہیں، سیلاب کی وجہ سے یہ ہوا وہ ہوا، تو آپ سے سب نے اپنے دست مبارک کیوں کر کے انگلی مبارک کو حرکت دی، اللہم ہوا علینا ولا علینا، ہوا علینا ولا علینا ولا، اللہم علی الاحکام، پہاڑوں کی چوٹیاں اور جو ہے نا، تو وہ صحابی کہتے ہیں کہ قضا کی طرح، یعنی جیسے بعض حاجی آتے ہیں نا زیادہ عمرے کرنے ہوں تو وہ ادھر ادھر سے درمیان میں جو ہے نا وہ جیسے آج کل حجامت آئی ہے نا درمیان میں پرندے کی طرح ادھر ادھر سے بال لے لیے اور درمیان میں، تو اسی طرح جو ہے نا وہ بادل پھٹ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انگلی مبارک کے نشان اس کے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ غزوہ خندق میں، غزوہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا، اور ایسی طوفانی ریح آئی، ہوا آئی، جھکڑ چلے کہ آندھی آئی کہ ان کے جانور بھی بدک گئے، بھاگ گئے، برتن بھی لٹ پلٹ گئے، اور وہ خوف کے مارے کانپنے لگے، ایک دوسرے کو پہچان بھی نہیں سکتے تھے، بھاگنے کی سب نے دوڑ لگا دی، بھاگنے کی سب نے دوڑ لگا دی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو ہے فضا میں ظاہر ہوئے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے حیوانوں نے، اونٹ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شکایت کی کہ نہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کھانے پینے کو دیتا نہیں پورا، اور یہ ہے نا بھار بھی بہت لادتا ہے. اسی طرح گائے وغیرہ کا، تو یہ تو جانوروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات تھے، اور کھانے پینے کا معجزات تو آپ گزشتہ کل پڑھ چکے ہیں، آپ کی انگلیوں مبارک سے چشموں کا جاری ہونا، آپ کی انگلی مبارک سے
चश्मों का जारी होना और फिर आपने अपनी कुंडली क्या कुंडली के अपने मुबारक में पानी लेकर फिर कुएं में डाला, फिर तो वो जो है ना सब के सब इंसान भी सैराब हुए और जानवर जो है ना उनको उन्होंने भी अपना पेट भर के खूब पानी पिया, पेट भर के खून खूब पानी पिया। इसी तरह खाने पीने में वो सब अहादीस आपके सामने गुजरी हैं। आप सल्लम जब ओहद पहाड़ पे तशरीफ ले गए, राजाफा बाज ने लिखा है कि खुशी से पूला ना समाया रक्स करने लगा, उसी से फजरा बहू मेरे जी नहीं, आप सल्लम ने अपने पांव मुबारक मारा और फरमाया जिसका मफहूम हदीस का कि तुझ पे नबी भी है सिद्दीक भी है और दो शहीद भी हैं, दो तो ये जो है क्या नाम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा जो था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा। कबल नबुव्वत तो पत्थर भी सलाम अर्ज करते थे, पत्थर भी सलाम अर्ज करते थे, और ये जो है ना ओहद पे आप सल्लम का यही मौजज़ा जाहिर हुआ कि जब वो हरकत करने लगा तो आप सल्लम ने अपना पाँव मुबारक मारा, जरा बहु बेरेज नहीं लफ्ज आते हैं, तो वो जो है क्या नाम है उसी वक्त सुकून और इत्मीनान से जो है ना वो उसकी हरकत बंद हो गई। इसी तरह गालिबन बदर में है वमा रमैता इज रमैता वलाकिन अल्लाह शाहत अलवजूल अलहय अलकय्यूम, और बाद हज़रात ने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पे सैन अली करम अल्लाह वजकू को लिटा के ताकि ये जो है रहें और जो लोगों की अमानते हैं उनको वापस करें, ताकि ये ना कहें कि कहाँ चले गए हमारी अमानते इनके पास थी, तो वो मुहासरा क्या हुआ था, उन्होंने पूरा मुखबरी हो गई थी और उन्होंने मुहासरा किया हुआ था, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुट्ठी मुबारक में कंकरियां ली और फिर ना शाहत अलवुजूह लिलहय अलकय्यूम, और बदर में तो था वमा रमैता इज रमैता वलाकिन अल्लाह, अब उनकी सबकी आंखें जो है वो अंधी हो गई। आप सब उनमें से गुजर कर तशरीफ ले गए और दुरूशी पढ़ लो। इसी तरह आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने शरीफ में तशरीफ ले आए तो यहूदी तो थे ही दुश्मन पहले, इसके अलावा मुनाफिकीन भी थे और मुशरिकीन का भी खतरा था, तो आप सल्लम पर पहरा होता था। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाहु यासिमुका वल्लाहु, तो आप सल्लम ने अपने सर मुबारक निकाला कमरे से और फरमाया मियाँ तुम चले जाओ, मफहूम उसका हारिस को कहा कि तुम चले जाओ, अब मुझे जो है ना तुम्हारी हिफाजत की जरूरत नहीं रही। और इसी तरह इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन अल्लज़ीन जालुन या जलून कुरान अज़ीन हाँ अल्लज़ीन ना अल्लज़ीन इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन हाँ, ये वजीफा भी है कल को पीर न बनना सैयद वलीउल्लाह हाँ, लेकिन अगर दुश्मना का खतरा हो तो अदद बाद में बताऊंगा, तो इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन जो है वो भी उसका तकरार करो इंशाअल्लाह और अज़ीज़ अल्लाह ही काफ़ी होगा अल्लाह ही। तो मियाँ ये थे आपके सामने ये चीज़ें मौजज़ात करामात और जादू और काहिन के दरमियान फ़र्क और सोहफ़ का अदद, क्योंकि मैंने उस वक्त अर्ज़ किया था कि गायबीन बहुत से हैं रात को, तो इसलिए मैंने कहा जो है ना पढ़ लें और जो है ना इंशाअल्लाह बाद में अर्ज़ करेंगे। तो ये था मेरे प्यारे खुलासा वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अभी आपने जो शुरू किया है दुरूशी पढ़ लें।
ये था फजाइल अस्हाबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन, रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन, रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन पर इजमाए उम्मत है कि हजरत सहाबा किराम की मुकद्दस हस्तियां आला दर्जे की आदिल थी, आला दर्जे की आदिल थी। और रिवायत में भी, शहादत में भी, रिवायत हदीस में भी और शहादत में भी आदिल थी। अब क्या दलील है इसकी? तो सबसे पहले तो कुरान शरीफ को ले लें। अल्लाह जल्ला शानु फरमाते हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह والذين معه الشداء على الكفار رحماء نعم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم الله تعالى نے جیسے تورات انجیل میں आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियां और वो निशानियां जो जिसको तौरात का आलिम सिर्फ एक ही नज़र देखने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लेता था, यारिफूनहू कमा यारिफूना, जैसे अपने बच्चों को पहचानने में तामुल नहीं होता, इसी तरह वो वाजे सरी थी, खफी नहीं थी, जाहिर थी, वाजे और सरी थी कि वो एक नज़र देखने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान ले जाता था कि ये नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसके साथ इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने लिखा सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन अथरिस सुजूद ज़ालिका मसलुहुम फित तौरात व मसलुहुम मिन जीन, उन्होंने लिखा कि जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी अलामात नबूवत तौरात इंजील में मौजूद थे, इसी तरह आप सल्लम के अस्हाब किराम के अलामात भी तौरात और इंजील में मजबूर थे। और एक वाक्य उन्होंने नकल किया और बहुत से वाक्यात सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लम की नबूवत से बहुत पहले, इस्लाम लाने से बहुत पहले मक्का शरीफ में कात पड़ गया, सख्त कहत की हालत में निकले वहां से। और खुलासा, जब वो शाम से गुजर रहे थे फलस्तीन की तरफ शाम से, तो यहूदियों का एक बहुत बड़ा आलिम जो है वो दरख्त के नीचे बैठा हुआ था, इनकी आदत है रात को में बैठने की, तो उन्होंने जब इनको देखा और पढ़ा आंखों से सर से पांव तक पढ़ा, तो अपने बच्चों से कहा इनको बुला के ले आओ, बुला के ले आए और उनसे कह दिया कि जाओ जो है ना इनकी बहुत बड़ी दावत करो, सैयदना बकरियां ज़िबह करो, सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के सर पे भी कुछ नहीं है, पाँव में भी जूता नहीं है और कपड़े भी जैसे कैसे हैं, तो सख्त भूख भी है, प्यास भी है। खुलासा, जब उन्होंने वही थाल में गोश्त वगैरह और जो कुछ था डाला और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने हाथ मुबारक बढ़ाया खाने के लिए, तो उन्होंने वो खाना पीछे खींच लिया, कागज ले आए, कलम ले आए कि हमें लिख कर दे दें कि जब इस जगह के आप मालिक बनेंगे तो हमें ये जगह वहां गुजार करेंगे। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सोचा ना तो मेरे आबाओ अजदाद में कोई बादशाह था, उनके तसव्वुर में भी बादशाही नहीं थी, और उस दौर में अगर किसी का असर होता था तो 10-20 किलोमीटर तक होता था किसी खानदान का, इससे ज्यादा नहीं, सैकड़ों मीलों पर नहीं होता था। तो उन्होंने सोचा कि जैसे कोई फकीर आ जाए, मांगने वाला आ जाए ना, तो उसे जो है ना वो कहेंगे यार तू, मैं तुझे खाना तो खिलाता हूँ लेकिन तू लिख दे कि जब तू वजीर आजम बनेगा ना तो मुझे जो ये परमट मटमट मटमट शटमट ये दे देगा,
हाँ इसके पीछे भागते हैं, परमठ मरमठ सटमठ जो है ना इसके पीछे बेचारे सब कुछ बेच देते हैं, जमीर भी सब है गैर फजूल बात। तो वो कहेगा या ये पागल है या मुझे पागल समझता है, या तो ये बेवकूफ है या मुझे। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु भूख की वजह से वो हम कहते हैं लकीरें लगा दी, अब चले गए। सुभान अल्लाह, तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास, तिलकल अय्याम। खलीफा बने सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के कितनी अरसा गुजरा, आप सल्लम की नबूवत का और फिर सैयदना अबू बकर की खिलाफत रज़ी अल्लाह तआला की खिलाफत का और फिर इनका दौर। तो गालिबन हजरत अमर इब्ने आस ने वो जब मुहासरा किया हुआ था बैतुल मक़दस उस तरफ का, तो यहूदियों ने कहा कि आप अपने अमीर को खलीफा को बुलाएं, हमारे यहाँ तौरात में उसकी अलामात लिखी हुई हैं, हम तौरात पढ़कर उनके चेहरे को देखकर उनके चेहरे से पढ़ेंगे, सर से पांव तक वो अलामात पढ़ेंगे, अगर वही है तो आप जो है ना हम आपको इस किले की चाबी जो है ना बगैर लड़ाई के दे देंगे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह को ये खत पहुंचा, सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तो ने मशवरा किया। उसके बाद उसके बाद एक ऊंट और एक गुलाम, एक सवारी, हम 10 प्रोटोकॉल आगे थे, 15-20 पीछे, और ये टैक्सों के पैसों से पेट्रोल, तो वो जो है क्या नाम है कुछ भी नहीं था, चल पड़े। अब जब वो वहां से करीब गुजरे, वो मालिक बन चुके थे, फतह हो गया था ये इलाका, तो वो पर्चा उठा कर ले आए। उसी ने उमर रज़ी अल्लाह ने देखा और रो पड़े, फरमाया उमर देखो इस्लाम से पहले तेरी हालत क्या थी, यहां तू भूखा था, पांव में जूता नहीं था, सर पे कपड़ा नहीं था, और आज इस्लाम की बरकत से इस अर्ज का जो है तू मालिक बन गया। वहां पहुंचे और यहूदी जो है ऊपर दीवार फसील, पता नहीं क्या कहते हैं आप दीवार, किले की दीवारों को, किले की बड़ी दीवारें जो होती है उस पर चढ़े हुए थे। अब जब वहां करीब पहुंचे तो बारी बारी चूंकि सवारी थी, एक मरहला जो है वो गुलाम ऊपर बैठ के और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ऊंट की महार खींचे हुए, अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन, और दूसरे नौबत में मरहले में आप रज़ी अल्लाह अन्हु ऊपर और गुलाम जो है ना महार खींचे हुए। अब जब वहां पहुंचे तो बारी थी किसकी, गुलाम की, खादिम की, तो सामने उनका किला भी नजर आ रहा था। तो उसने अर्ज किया कि हजरत अब आप मेहरबानी करें ऊपर बैठे रहे, आप उतरे नहीं, इसलिए कि आपकी जो है ना प्रोटोकॉल यानी का तकाजा ये है कि आप ऊपर हो गुलाम नीचे हो। गुलाम सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु नहीं चढ़ जाओ, उतर आए, मैं चढ़ो आगे। उसने फिर तामोल किया, उन्होंने दुर्रा निकाला, मैं चढ़ता है कि नहीं, तो वो ऊपर चढ़ के बैठ गया। अब सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु महार खींचे हुए वहां जब पहुंचे तो यहूदी जो है ना उधर से तौरात लेकर देख रहे थे, सर से पांव तक उनको पढ़ रहे थे, एक एक चीज पढ़ रहे थे, और यह भी था कि जब वो यहां आएंगे तो गुलाम जो है वो ऊपर होगा, गुलाम जो है, और जो है मालिक जो है वो महार खींचे हुए खादिम होगा। तो उन्होंने कहा ऊपर वाला, ऊपर वाला है उमर या नीचे वाला, उन्होंने कहा नीचे वाला। तो उन्होंने ये चाबियां इनके हवाले कर दी, चाबियां। तो मियां सीमा हम, तो अलामात आप सुसरम की तौरात और इंजील में थी, इसी तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम की अलामात भी तौरात इंजील में मौजूद थी। और भी बहुत से वाकयात हैं जो जो है ना मैं अर्ज कर सकता हूँ, लेकिन वक्त क्योंकि कम है, तो एक तो ये हो गया। दूसरा सहाबा किराम के फजाइल, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا كَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ وَسَطًا وَسَط بِمَعْنَى خِيَار أَفْضَل لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے اس کا مصداق بھی
जो है ना ये सहाबा किराम रज़ुल्लाह अलैहिम अजमईन थे। और इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया यौम ला यख़्ज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीन आमनू माहु नूरुहु यस्या बैन एदीहिम व बिअयमानिहिम। आगे क्या है, यकूलून रब्बना अतमिम लना नूरना वग़्फ़िर लना। और फिर आप लोग पढ़ चुके हैं कि सहाबियों के दो सहाबियों के हाथ में नूर था चलता हुआ, नूर था, और जब अलहदा हुए तो एक के साथ एक नूर चला गया, दूसरे के साथ दूसरा नूर चला गया। ये सब चीज़ें जो है कुरान शरीफ में मौजूद हैं ना। और इसी तरह सहाबा को मेयार करार दिया गया, मेयार एक ईमान करार दिया गया। फैन आमनु बिमिथले मा आमंतुम, तुम जो है ये जमीर का कुमा कुम के कुमा कुन्ना ली लना लका लकुमा लकुम लके लकुमा लकुन्ना, तो ये जो है जमायर जो है फैन आमनु बिमिथले मा आमंतुम अंत अंतुमा अंतुम फैन आमनु बिमिथले मा आमंतुम बेही फकदे तदो। तो मेयार हिदायत का क्या था, सहाबा था, मेयार हिदायत का था। और भी बहुत सी आयतें हैं, अब आ जाएं हदीस की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्हाबी कन नुजूम बिअय्यहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, इसी का गोया के तफसीर थी। फैन आमनू बिमिस्लिमा फका देहता दो, हिदायत जागता हो जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अस्हाबी कन नुजूम बिअय्यहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना फरमाया कि खैरुल कुरून करनी, खैरुल कुरून ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, तो ये जो है अदालत जो है ना अदालत उन पर दलालत करता है। और इसी तरह बाद एक रिवायत आई है हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरफू इन्नल्लाह इख्तारा असहाबी अला थकलैन सिवा नबीयीन वल मुरसलीन, तो थकलैन इंसान और जिन्नों में, तो अल्लाह ताला ने जो है ना इख्तारा असहाबी ये जो है इख्तियार अल्लाह का था। अभी याद आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो आदमी मांगे, दोनों में से एक अल्लाहुम्मा यदिल इस्लाम अबी अमर अमर इब्ने व उमर इब्ने खत्ताब अमर इब्ने हिशाम व उमर इब्ने। अब अल्लाह ने किस वक्त इख्तियार फरमाया उमर इब्ने खत्ताब को, तो ये इख्तियार जो था, ये चुनाव जो था, ये भी अल्लाह की तरफ से था, ये भी। बाकी मेरे प्यारे, तो ये इन पाक हस्तियों की अदालत जो है कुरान हदीस इजमा और कियास से साबित है। कुरान हदीस कियास और इजमा से साबित है। और इन नफूस ज़किया की अदालत का इनकार हकीकत में कुरान और हदीस इजमा और कियास का इनकार है। अगर इनकार करेंगे कोई हदीस आपकी बचती है, दीन की ना आपकी नमाज बचती है, सहाबा को अगर निकाल दें खुदा ना खास जैसे रोज़ा आपका बचता है, ज़कात हज बाकी उमूर मामलात ये सब के सब जो है ना इन नफूस ज़किया के वास्ते से इनके वास्ते से हमारे तक पहुँचे हैं। और आखिरी बात इंशाअल्लाह क्योंकि वक्त भी सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी सैयदना, क्योंकि अब ये रब्बना वबअस फीहिम रसूलम बनी इसराइल से नहीं,
अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम तकरीबन तमाम जो है ना बनी इसराइल से मादा आशरा दस के अलावा बाकी सब बनी इसराइल से। तो सैयदना इब्राहिम से दुआ क्या मांगी, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन, इनमें से मकसद क्या है, यतलू अलैहिम, मैं आगे आगे नहीं पढ़ो, यतलू अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम, अगर सहाबा पाक नहीं हुए तो फिर नऊज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुज़क्की होना साबित होगा, मुज़क्की हम का इनकार होगा या नहीं, डरो नहीं। और अल्लाह ताला ने खुद फरमाया इस दुआ को कबूलियत का बता दिया, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम कमा है या कज़ालिक अरसलना फी कज़ालिक रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताबा वल हिकमा, क्या है आयत, वो तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भागी थी, उसके बाद अल्लाह ने जवाब दिया नहीं कदालिक अरसलना, क्या है यार जिसमें आप सुनो कदालिक अरसलना इलैकुम रसूलन मिनकुम ना इस तरह का युज़क्की यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताबा वल हिकमा, मैं मेरा चूंकि दिमाग आपको थक गया है इस तरह की। तो अल्लाह ताला ने जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मंगाई थी कि या अल्लाह इनको किताब व हिकमत सिखाएं और इनका तज़किया करें, इसी तरह अल्लाह ने फिर जवाब दिया कि हमने इसी तरह रसूल भेजा जिसका वजीफा यह है युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्की है। तो अगर जो है युज़क्की हम हुज़ूर सल्लम का मुरब्बी होना और मुज़क्की होना उस वक्त साबित होगा जब हम उनके प्यारे प्यारे महबूबों को जो उनके मुहिब और महबूब थे उनका इनकार ना करें, उनका और अगर इनकार करेंगे तो उनका इनकार जो है हुज़ूर सल्लम की उस वस्फ का उस सिफत का जो मांगी थी दुआ में सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और जो दी थी अल्लाह ताला ने वयुज़क्की हैं वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, तो वो फिर उसका क्या बनेगा। तो मियाँ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ये जो है इनकी मुकद्दस हस्तियाँ जो है ये इजमाए अहले सुन्नत वल जमात से इजमाए उम्मत से सिर्फ अहले सुन्नत इजमाए उम्मत से ये आदिल हैं, ये आदिल हैं और फिर रिवायत में और शहादत में भी ये आदिल है रिवायत और इनकी रिवायत इनके आदिल होने का इनकार वो कुरान और हदीस का इनकार है, इनके आदिल होने का इनकार और जो कुरान और हदीस का इनकार करे तो फिर मुफ्ती आप हैं मैं नहीं, तो फिर आमिर साहब मुफ्ती बनेंगे, सारी चीज़ मेरे जिम्मे नहीं। तो मियाँ असहाबा सारे उदूल हैं सारे, बाकी एक बात अर्ज कर लूँ उनमें अगर कोई इख्तलाफ था बना वो इज्तिहादी था और इज्तिहाद से हर कोई हर आदमी मुसीब था सवाब पर था, इज्तिहाद की निस्बत से हर आदमी सवाब था सवाब पर था। और फिर जो एक जिक्र कर देता हूँ पता नहीं मुनासिब है या नहीं, जंग जुमल में हज़रत सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ऊँटनी पे सवार थी और उनके कवायम काट दिए गए थे और गिर गई थी इसलिए उस नाम से ये मशहूर हो गई, सुलह हो चुकी थी सुलह। अब फितना परदार लोगों ने कहा कि अब हमारी तो छुट्टी, हम तो अपने मंसूबे में प्लान में कामयाब ना हुए। अब उन्होंने दो ग्रुप तश्कील दिए, एक ग्रुप उस तरफ भेजा सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ और एक ग्रुप सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ भेजा। अब रात को जब सुलह हो गई आराम हो रहा था तो उधर वाला ग्रुप जो था सबाइयों का अब्दुल्लाह इब्ने सबा वालों का उसने सैयदना अली करम अल्लाह वज्हु हमला कर दिया और इधर से जो सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से करम अल्लाह वज्हु की तरफ से जो ग्रुप था
उसने वहां हमला कर दिया। और दोनों ने जब पूछा तो उन्होंने कहा कि उन्होंने हम पे हमला पहल किए, इन्होंने कहा इन्होंने हम पे हमला पहल की। हालांकि नसीदा मावर अल्लाह ताला ने पहल फरमाई, वो उसूल जो है ना सुलह के कायम दायम थे, और ना सैयदना अली करम अल्लाह वजहू ने उन पर हमला किया, वो अपने सुलह के जो है ना जो कुछ सुलह हुआ उस पे के पाबंद थे, कायम दायम थे। ये इन लोगों ने जो मुफसिदीन थे, सबाई थे, इन्होंने ये जो है ना सारा काम किया। तो मियां अगर उनके आपस में इख्तलाफ हैं तो वो इज्तिहादी हैं, मुझे और आपको कोई हक नहीं। हम कौन होते हैं उनसे बात करने वाले, या तो उनसे ऊपर साहबी, ऊपर तो अल्लाह के नबी हैं, साहबी से ऊपर वो तो ताबेईन तबा ताबेईन, और किसी को हक नहीं बात करने का। तो इस 14वीं सदी में उन पे बात करने का जो है ना ऐरे खैरे नत्थु खैरे को हक नहीं है। कौन होते हैं उन पे बातें करने वाले, उनका इख्तलाफ इज्तिहादी था। और वइन ताइफतान मिन अल मुमिनीन इक्ततलु फअस्लिहु बैनहुमा, अल्लाह ने दोनों को क्या फरमाया, वइन ताइफतान मिन अल मुमिनीन, दोनों को मोमिन फरमाया दोनों को। तो मियां जैसे असाज़ा किराम हैं, अगर खुदा ना खासा इनमें आपस में अगर कोई इख्तलाफ हो तो मैं तो तालिबिल सबको अपने सर आंखों पे बिठाऊंगा, मेरे लिए तो सब आंखें सब बराबर हैं, अदब एहतराम और जो है ना तात में जो है ना मैं तो सबका जो है ना समान व तातन बनूंगा। मुझे ये तालिबिलों को मुझे, और वो तो तालिबिल भी नहीं है, इस दौर के जो लोग हैं या तो ताबीन तबा ताबीन उनके बाद वाले लोग, उनको जब हमें हक नहीं कि हम असाज़ा के मुशाजरात में कोई फरीक बने। इसी तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन जो है उनको जो है ना एहतराम और इकराम, एहतराम और इकराम, और उनकी अदालत और जो है ना हर तरह से जो है ना उनका लिहाज, वो हम सब पर फर्ज और वाजिब। हम पर लात सुबू असहाबी आगे आज आएगा लात सुबू, और फिर इनसे मोहब्बत रखना ईमान की अलामत है। يعجب الزراع ليغيظ بهم نعم سورة حج كون سي سورة ہے محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار سورة فتح میں تو وہ جو ہے نا اس میں امام جو ہے نا ابن کثیر گزرا پڑھ لینا فزرع اخرج شطاه فازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع वो जो है ना जो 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 खेती लगाने वाला है वो पता नहीं क्या कहेंगे आपकी, मैं ठर ठर जावा हाँ मैं सदके जावा जी है ना, मेरा मैं सर तो पाँव तक ठंडा रहूँगा। हाँ खुशियों से वो जुर्रा पूरा समाते नहीं, देख लो मेरी फसल, देख लो मेरी फसल को कैसे पूरे फल उठाए हुए हैं। और यकीन अलकुफार वो इसको देख के जल जाएगा, वो इसको देख के। तो मियाँ इनके मुशाजरात में भी हम अदब व एहतराम को बाकी रखें, अदब व एहतराम को, हमें हक नहीं है किसी में बात करने की, इल्ला जो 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 है क्या नाम है जो कुछ आपके पास कुरान हदीस में आया है उसके मुताबिक सबका एहतराम सबका इकराम वो हम पर वाजिब है। नाम याद कम में बाकी दकायक नाम وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله يقول حدثنا ابو سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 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 نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام جماعة من الناس نعم فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان
فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقولون نعم فيفتح لهم. يا حبيبي اعتذر. نعم بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا إسحاق بن راهويه إلى أن قال سمعت عمران بن حسين قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. نعم قال عمران قال عمران فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثة ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينظرون ولا يفون ويظهر فيهم السمن. وبه قال آرام کے زیادہ کھانے پینے کے زیادتی سے. نعم مطابق. وبه قال حدثنا محمد بن كثير الى ان قال عن عبد الله رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة احدهم يمينه ويمينه شهادته. نعم. قال قال ابراهيم وكانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار. نعم. باب مناقب المهاجرين وفضلهم. مهاجرين الذين هاجروا وهجرهم هجرا جميلا. हजर का माना है छोड़ देना, तर्क कर देना. उन्होंने अपने वतन को, अपने माल को, अपने रिश्तेदारों को, सब कुछ अल्लाह की रजा के लिए, एलाए कलिमतुल्लाह के लिए, दीन को महफूज करने के लिए, नमाजों की हिफाजत के लिए ना, और जो है ना अरकान इस्लाम की हिफाजत के लिए सब छोड़ दिया. उनके फजाइल ना منهم ابو بكر بن عبد الله بن ابي قحافه التيمي رضي الله عنهما وقول الله عز وجل للفقراء المهاجرين الايه وقال الله تعالى الا تنصروا فقد نصره الله الايه. قالت عائشه وابو سعيد وابن عباس رضي الله عنهما كان ابو بكر مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء الى ان قال عن البراء رضي الله عنه قال اشترى ابو بكر من عازم رحلا ب13 درهما فقال ابو بكر لعازم من مر البراء فليحمل إلي رحلي. فقال عازم لا حتى تحدثنا كيف صنعت أنت ورسول الله صلى الله عليه وسلم حين خرجتما من مكة والمشركون يطلبونكم. قال ارتحلنا من مكة فأحيينا وأوسرينا ليلتنا ويومنا حتى أظهرنا وقام قائم الظهيرة فرميت ببصري هل أرى من ظل فآوي إليه فإذا صخرة آتيتها فنظرت بقية ظل لها فسويته ثم فرشت للنبي صلى الله عليه وسلم فيه ثم قلت له فاستجع يا نبي الله فاستجع النبي صلى الله عليه وسلم أدائي في. نعم نعم نعم. ثم انطلقت أنظر ما حولي هل أرى من الطلب أحدا فإذا أنا براعي غنم يسوق غنمه إلى صخرة يريد منها الذي أردنا فسألته فقلت لمن أنت يا غلام. قال لرجل من قريش سماه فعرفته فقلت فهل في غنمك من لبن قال نعم. قلت فهل أنت حالم لبنا قال نعم. فأمرته فاعتقل شاة من غنمي ثم أمرته أن ينقض ضرعا من الغبار ثم أمرته أن ينفذ كفيه فقال هكذا ضرب إحدى كفيه من الأخرى فحلب إلي كثبة من لبن وقد جعلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إداوة على فمها خرقة فصببت على اللبن حتى برد أسفله فانطلقت به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوافقته قد استيقظ فقلت اشرب يا رسول الله فشرب حتى لقيت قد آن الرحيل يا رسول الله. قال بلى فارتحلنا والقوم يطلبوننا فلم يدركنا أحد منهم غير سراقة بن مالك بن جعش من على فرس له فقلت هذا الطلب قد لحقنا يا رسول الله. فقال لا تحزن إن الله معنا. لا تحزن إن الله معنا. نعم. وبه قال حدثنا محمد بن سنان إلى أن قال عن أبي بكر رضي الله عنهما قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم وإنا في الغار ولو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا فقال ما ظنك يا أبا بكر بإثنين الله ثالثهما. نعم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم سد الأبواب إلا باب أبي بكر. قاله ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا والباقي إن شاء الله والله تعالى أعلم به. اللهم انفعنا بما علمتنا.